जब आप लोगों का अफेयर शुरू हुआ था, हाँ। तब क्या आप इतने पॉपुलर थे इन नहीं, नहीं, टर्म्स नहीं। ऑफ योर रीच एंड एवरीथिंग? नहीं, मैं बिल्कुल बस समझ लीजिए कि 4 जनवरी 2009 को मैंने पुरानी जीन्स शुरू किया था मुंबई में और उसी शो के सिलसिले में हमारी मुलाकात हुई थी। जी। अच्छा, वहीं तो आप जी पहली बार मिले थे? हाँ, बस इंटरव्यू देने आई और दिल दे के चली गई। क्या बात है, क्या बात है।